हे व्हाट इज अप गाइस, मेरा नाम है सात्विक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी एंड ट्रिक्स। और आज लेके अनबॉक्सिंग कॉस्मिक वाइट के CBG के 12 मैकेनिकल कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग की। तो चल यार इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें मिल जाती है क्विक मैनुअल। जैसा कि आप देखते हैं, इसको रखते हैं साइड में। यहाँ पे है, बाद में देखते हैं। और फिर ओके, और बॉक्स में कुछ नहीं है तो इसको साइड में रख देते हैं। सो यहाँ पे उसको हटाते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं, जो इसकी बॉडी है वो एल्युमिनियम की बनी हुई है और जो कीज़ की क्लिक्स हैं वो काफ़ी अच्छी हैं। और अगर इधर आपको बैक साइड में हम देखें तो यहाँ पे आपको दो फ्लैप्स मिल जाते हैं जो कि आपको एडजस्ट करेंगे कीबोर्ड के एंगल को। और जो वायर है उसकी भी लेंथ काफ़ी लंबी है और जो हमारा पोर्ट है वो भी कॉपर प्लेटेड है, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा। और जैसे कि पता ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, तो आप इसकी जो कीज़ हैं उसको इजीली रिमूव कर सकते हैं। कीज़ को कुछ हो जाता है तो आप मतलब रिप्लेस कर सकते हैं की सिंपली। तो जल्दी चांसेस इसके नहीं होते हैं ख़राब होने के। तो अब मैं इसको प्लग इन करता हूँ। आप देख सकते हैं कि जो लाइट्स हैं वो काफ़ी अच्छी हैं, लग रही हैं देखने पे। काफ़ी सारे मोड्स हैं इसमें। और इसी कीबोर्ड के साथ आपको मिल जाता है कीबोर्ड कीज़ प्लकर, तो जिससे आप इसकी जो कीज़ हैं उनको निकाल सकते हैं इस तरह से। और सेम तरीके से ही आप इसको लगा सकते हैं। इस तरीके से आप इसकी जो कीज़ हैं उनको निकाल सकते हैं और लगा सकते हैं। टोटल 104 कीज़ इसमें आपको देखने को मिल जाती हैं। और कस्टमाइजेबल कीज़ भी हैं और काफ़ी सारे काम आप कर सकते हैं कीज़ के ज़रिए। लाइक जैसे वॉल्यूम प्लस माइनस कर सकते हैं, कीबोर्ड को लॉक कर सकते हैं और विंडो को लॉक कर सकते हैं आप। इसकी जो ब्राइटनेस है, जो कि आप देख सकते हैं डिम है, उसको अगर बढ़ाना है तो आप बढ़ा सकते हो फंक्शन की, और उसके साथ में जो अप वाला एरो है वो दबाओगे तो इसकी ब्राइटनेस इंक्रीज़ होगी। और 3 लेवल हैं ब्राइटनेस के, देख सकते हो ये हाईएस्ट लेवल है। और जो इसकी स्पीड है, मतलब जिस हिसाब से इसके जो इफ़ेक्ट्स हैं वो मूव कर रहे हैं, उनकी ऐसे है कि जो अगर आपको कम करनी है तो ये लेफ़्ट वाला एरो, ये देख सकते हैं, ये सबसे कम है। और अगर आपको तेज़ करनी है तो राइट वाला फंक्शन की के साथ में आपको प्रेस करना है। ये हाईएस्ट स्पीड है जो कि देख सकते हैं आप, ठीक है। तो और जितने भी इसके इफ़ेक्ट्स हैं वो चेंज होंगे फंक्शन लेफ़्ट की तरफ डिसअपियर हो जाएगी। तो जैसा कि देख सक रहे हैं आप। और जो नेक्स्ट लेवल है वो है नेक्स्ट इफ़ेक्ट, इस टाइप का है कुछ, जिसमें कुछ रैंडम कीज़ ग्लो कर रही हैं। और अगला है जो कि ऊपर से आ रही है हर रो में, और एक के बाद लेवल चेंज होता जा रहा है उनका एरो का। और जो नेक्स्ट है वो है एक एक कॉर्नर से स्टार्ट करते हैं, फिर वो सेंटर में जाके मीट करती है और फिर सारी लाइट एक जितनी भी हैं वो ग्लो करेगी। तो ये एक है। और एक है जो कि आप प्रेस करेंगे वहाँ से लाइट स्कैटर करेगी लेफ़्ट टू राइट को, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। और जो अगला इफ़ेक्ट है वो है कुछ रैंडम कीज़ ग्लो कर रही हैं एक अपने डिफरेंट फीचर स्पीड के साथ, एक डिफरेंट इफ़ेक्ट के साथ। और जो नेक्स्ट है वो है कि लाइट लेफ़्ट टू राइट को जा रही है, फिर राइट टू लेफ़्ट। और जो नेक्स्ट है वो है जिसमें पूरा कीबोर्ड ग्लो कर रहा है, सारी लाइट्स ग्लो कर रही हैं, जल रही हैं मतलब।
और ये है नेक्स्ट इफेक्ट की, जो कि आप प्रेस करेंगे सिर्फ वही ग्लो करेगी, ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ठीक है। और ये है जो जिसमें लेफ़्ट टू राइट, राइट टू लेफ़्ट कीज़ मूव कर रही हैं। और इसमें भी ठीक है, जो इसमें जो टोटल लाइटिंग के लेवल हैं वो लाइटनिंग इफ़ेक्ट हैं वो 10 इफ़ेक्ट हैं। और इसमें से आप कॉम्बो करके कई चीज़ें कर सकते हैं। तो अगर आप पहली बार ले रहे हो मतलब मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इसकी मैनुअल ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि उसमें काफ़ी कॉम्बोज़ लिखे होंगे जो कि आपको मदद करेंगे, ठीक है। और जिसने मुझे काफ़ी हेल्प किया है, ठीक है। कुछ जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि जब आपका जो लैपटॉप होता है उसमें जो कीज़ होती हैं फंक्शन कीज़ F1 F2 F3, तो जो ये काम करती हैं जैसे प्ले पॉज आप कर सकते हैं, बट कीबोर्ड में नॉर्मली नहीं होता है, बट इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हैं। तो आप इन सभी कीज़ को जब आप फंक्शन की के साथ प्रेस करेंगे तो ये उन तरह की चीज़ों का ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पे सिंबल जो बने हुए हैं, जैसे फंक्शन F4 को आप दबाएंगे तो ये प्ले पॉज का काम करेगी, और F9 से म्यूट होगा फंक्शन की के साथ प्रेस करने पे। F10 पे वॉल्यूम कम होगी, F11 पे वॉल्यूम इंक्रीज़ होगी। तो मतलब कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो यार ये थी अनबॉक्सिंग कॉस्मिक बाइट के CBGK12 कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। उम्मीद करता हूँ यार आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आए इस वीडियो को लाइक करना मत भूलें, कमेंट बताएं वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लो। उसके बगल में घंटा है, उसको भी दबा के तोड़ के फोड़ दो, बट दब जाना चाहिए। और इस वीडियो को शेयर कर दो। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। और लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके परचेज कर सकते हैं। इस होप में कि मुझ में भी पड़ेगी रब की रोशनी, हरदम डराए सब थम सजाए, सब इतना बड़ा है मेरे चेस्ट में, एकदम से हाय फिर मन भराए, पर कुछ भी दिखा नहीं नेक्स्ट रे, कसम से भाई।